हेलो दोस्तों, आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आपने 2009 में आई हॉलीवुड साइंस फिक्शन मूवी अवतार तो ज़रूर देखी होगी। और मूवी में पेड्रा पैक दिखाए गए अद्भुत फ्लोटिंग माउंटेन भी आपको याद होंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं अवतार मूवी में दिखाए फ्लोटिंग माउंटेन्स एक असली जगह से इंस्पायर्ड हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर मेरी वीडियो आप देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, चाइना अपनी अमेजिंग लैंडस्केप के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। चाइना के हुनान प्रोविंस में इस जगह का नाम है ज़ांगजियाजी नेशनल फॉरेस्ट पार्क, जो कि सैंडस्टोन से बने शानदार पिलर माउंटेन कहीं और देखने को नहीं मिलते। नेशनल फॉरेस्ट पार्क को दुनिया भर में जाना जाता है। चाइना के हुनान प्रोविंस में इस जगह का नाम है ज़ेंगजियाजी नेशनल फॉरेस्ट पार्क, जो कि सैंडस्टोन से बने शानदार पिलर माउंटेन और कहीं देखने को नहीं मिलते। और 2009 में रिलीज्ड हॉलीवुड मूवी के डायरेक्टर जेम्स कैमरून इन माउंटेन से इतना ज़्यादा इम्प्रेस्ड हुए कि उन्होंने इन माउंटेन्स को अवतार मूवी में दिखाने का फैसला किया और मूवी में दिखाए गए फ्लोटिंग माउंटेन्स इन्हीं पिलर बने रहिए आप मेरे साथ में। हम लोग पहुंच चुके हैं नेशनल फॉरेस्ट पार्क चाइना के ज़ांगजियाजी में। यहाँ से काउंटर से हम लेते हैं टिकट। टिकट हमें 113 युआन की, यानी कि इंडिया के 130 रुपये की पड़ी। अब यहाँ से हम लोगों ने ली बस और बस से हम पहुँच गए नेशनल ज़ांगजियाजी फॉरेस्ट पार्क, जिसको फ्लोटिंग माउंटेन या अवतार माउंटेन भी कहा जाता है। ये पास जो है हमें 4 दिन के लिए अलाउड होता है, जो कि बायोमेट्रिक होता है। एक टाइम पे एक ही विजिटर अलाउड होता है इस पास के ऊपर। तो चलिए दोस्तों, बने रहिए आप मेरे साथ में। अंदर लेकर के चलता हूँ ज़ांगजियाजी नेशनल फॉरेस्ट पार्क में आपको और दिखाता हूँ कि वहाँ पर किस तरह से वेदर है, किस तरह से माउंटेन है। दोस्तों, बने अंदर चलते हैं। यहाँ जाने के लिए 2 रास्ते हैं। एक टॉय ट्रेन है जो कि पेड सर्विस है और एक पैदल है, वॉकिंग पर आप पैदल जा सकते हैं या टॉय ट्रेन ले सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों अंदर और देखिए यहाँ का खूबसूरत नज़ारा। आप इमेजिन नहीं कर सकते कि चाइना को बाहर के टूरिस्ट की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ती, क्योंकि वहाँ उनके अपने इतने लोकल टूरिस्ट हैं कि हर टूरिस्ट प्लेस पे सबसे ज़्यादा चाइनीज़ लोग मिलेंगे। ये देखिए टॉय ट्रेन बहुत ही खूबसूरत है। टॉय ट्रेन यहाँ से हम देखते हैं फ्लोटिंग माउंटेन्स का नज़ारा, ग्रीनरी यहाँ की ब्यूटीफुल। चलिए दोस्तों, अब यहाँ इस रास्ते से हम लोग चलते हैं सीढ़ियों के ज़रिए। फॉरेस्ट में जाने के लिए दोस्तों अलग अलग रास्ते हैं, अलग अलग तरीके हैं। एक ये तरीका भी है, 2 लोग जो है कंधों पे एक पैसेंजर को, एक विजिटर को लाना और ले जाना करते हैं। और चलिए दोस्तों, हम लोग पहुंच गए ज़ांगजियाजी नेशनल पार्क। यहाँ पे टूरिस्ट गाइड भी हैं जो कि अपने अपने ग्रुप को लेकर के अलग अलग लोगों को अलग अलग जगहों पे घुमाते हैं और उनको वहाँ की हिस्ट्री और वहाँ की स्पेशलिटी के बारे में बताते हैं। तो चलिए दोस्तों, बने रहिए आप मेरे साथ में और ऊपर चलते हैं हम लोग। यहाँ से देखिए, यहाँ से नज़ारा एक अलग ही है। यहाँ पे जब आप अपनी आवाज़ भी निकालेंगे तो इको करेगी आपकी आवाज़, जो कि गूंजने लगती है पूरे, और एक अलग ही सुनने में बहुत खूबसूरत लगती है यहाँ पे आवाज़। आप कोशिश कीजिएगा जब भी आपका आना हो यहाँ पर तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो कि अब देखिए यहाँ पर टूरिस्ट लोगों की कितनी भरमार है। ये रहे आपके फ्लोटिंग माउंटेन्स, जिनको अवतार का नाम भी दिया गया है। उससे पहले इसका नाम कुछ और था इन माउंटेन्स का। 2009 में जब मूवी रिलीज़ हुई
तो इन माउंटेन्स का नाम अवतार दिया गया है, जिसके बाद में ये मूवी भी काफ़ी सुपर हिट हुई और इन माउंटेन्स की विजिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ गई। बहुत ज़्यादा लोग लिमिट से ज़्यादा यहाँ पे आना शुरू कर दिया।